घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी तळेगाव दाभाडे येथील नेवरेकर आणि तिच्या दोन मुलांच्या निर्घृण हत्या प्रकरणात अद्यापही मृत व्यक्तींच्या मृतदेह ताब्यात न मिळाल्याने कुटुंबियांमध्ये अस्वस्थतेचे वातावरण आहे या दुर्दैवी घटनेला दिंड बहिणा उलटून गेल्यानंतर देखील एकही मृतदेह अति न लागल्याने समरीन नेवरेकरच्या कुटुंबियांचे तोंडचे पाणी पळाले आहे न्यायाच्या प्रतीक्षेत असणाऱ्या कुटुंबियांची भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्याक प्रदेश उपाध्यक्ष सय्यद अकबर यांनी तळेगाव दाभाडे येथील त्यांच्या राहत्या घरी भेट देऊन सांत्वन केले आणि प्रकरणातील दोषींना कठोर शासन केल्याशिवाय शांत बसणार नाही असे आश्वासन समरीन नेवरेकरच्या कुटुंबियांना दिले सय्यद अकबर यांनी महाराष्ट्र राज्य अल्पसंख्याक आयोगाचे अध्यक्ष जना प्यारे खान यांना या प्रकरणामध्ये जातीने लक्ष घालण्याचे निवेदन सादर केले आहे तसेच मयत समरीन नेवरेकरचे वडील यांच्यासोबत बैठक देखील निश्चित केली आहे मुंबई येथे अल्पसंख्याक आयोगाचे विशेष कार्यकारी अधिकारी जी एस सुरवसे यांच्याशी समक्ष भेटून सय्यद अकबर यांनी संपूर्ण प्रकरणाचे गांभीर्य विषद केले तसेच आपले निवेदन सादर केले यानंतर सय्यद अकबर यांनी प्यारे खान यांच्यासोबत चर्चा केली प्यारे खान यांनी तातडीने पिंपरी चिंचवड पोलीस आयुक्त आणि जिल्हाधिकारी यांच्याशी चर्चा करून अहवाल मागवणार असल्याचे सांगितले तो, तो उधर पहुंच रहे ये लोग सुबह दूसरे दिन पहुंचे और मंगलवार के दिन उधर उधर अकोलकोट में ढूंढा तो उधर नहीं मिल रही है फिर वो क्या शिकायत सोलापुर में होगी तो सोलापुर में हमारे बड़ी बहन वगैरह रहती है तो उधर आए उधर भी बोले नहीं है इधर फिर ऐसे करते करते धुपेर हो गया तीन चार बज गए तो उसके बाद फिर मैं अपने रूम में बैठा था उधर का कार में तीन चार बजे तो फिर मेरे जी जी का फोन आया इसके नंबर से फिर मोखे कॉल किया बोले तो सलाम बोले क्या हो गया बोले एक बात बतानी है तेरे को तो तू टेंशन नहीं लेगा ना मतलब क्या बात है बोले सोनू के बारे में तो सोनू के बारे में तो बच्चों हाँ, हाँ, समलिन के बारे में बोला तो अच्छा क्या बात है हाँ समलिन का तो करने का ही है ना अभी अगले महीने में उसका पिछले महीने की बात हो थी हमारी तो मैं बोला अगले ये महीने में उसका तलाक वगैरह करने का ही है और उसको कहीं तो अच्छा रास्ता देख के रस्ता देखे कर देंगे क्यों दो साल से तो उसका उस दिन बोला था दो तो साल से तो दो साल से तो उसकी बात नहीं गई कुछ नहीं है उसका हस्बैंड बात भी नहीं करता फोन भी नहीं उठाता है कुछ नहीं तो मैंने अभी उनको बुलाया है महीने में उसका जो मामू है उस्मान करके कमरा में जो रहता है उसको फोन करते बोला हूँ बाबा तेरे भांझू को कैसे भी करके बुला के लिए अभी बहुत हो गया इंतजार किया हम लोगों ने आप आते आप आते अभी हम लोग भी रिश्तेदारी में बैठे थे मामू के तो कोकन में नहीं मामू के वजह से नहीं एक्चुअली आपने हमारे रिश्तेदार में मेरी औरत भी उधर की है कोकन कोकन की और जो हमारे तो ये अपना इसका गोवा गुआर अपना गोवा गुआर तालुका अपना ये सिंगार तरीके और वहीं पे पौंडर करके एक छोटा सा गाँव है वहाँ पे दिए थे अच्छा और वो दिए तभी कि अपने रिश्तेदार की पहचान तो ऐसे दिए थे हालांकि हम लोग उनको नहीं पहचानते दिए लेकिन अपने और मैं इसके पहले नाइनटी से उधर आते जाते रहता तो मेरे को गाँव का माहौल मालूम है बच्चे लोग पढ़े लिखे नमाज़ वगैरह सब बच्चे लोग को अच्छे करके मैं हिसाब से दिया लेकिन ये इनका घर ऐसा निकलेगा अपने को मालूम नहीं था तो उसके मामू को बोला भाई ऐसे ऐसे देखो ये बहुत हो गया अभी हालांकि कितने बाद उसके सास को मैंने फोन करके जहाज पेड़ जोड़ा पेड़ पड़ा जान आपका क्या छोटी सी गलती है तुमने दो बार ये ये, ये मसला कब मालूम पुलिस का मालूम हाँ, तो ये तो मसला ऐसा हुआ कि जैसे इसको हाँ, मालूम पड़ा हम हाँ, लोग को मेरे को जब इन लोगों ने मंगलवार को कॉल किया हाँ, आ, कि भाई आठ तारीख नौ तारीख को ऐसे ऐसे ये मैटर हो गया तो सोनू के बारे में बोला सोनू का तो ऐसे आज ना कल अपने को हम करेंगे नहीं बोले दूसरा मैटर है बोला क्या मैटर है बोले ऐसे ऐसे सोनू दो दिन से गाय लापत है तो मैं भी हजर हो गया ना बोला कल तो मैंने संडे को उससे बात की है संडे को मैंने बात किया शनिचार को वो बोली कि मैं गांव पहुंची करके और मैं उससे बात कर रहा हूं तो अभी तो दोस्तों ने बोला और खाली खाली मंडे को मेरा फोन नहीं उठा रही थी वो नहीं नहीं तो बोला ऐसा ऐसा प्रॉब्लम हो गया ये बताया अरे बोला अभी क्या करें फिर पुलिस स्टेशन वाला एक काम करो फटाफट पुलिस स्टेशन में कम्प्लेट दो तो मेरी छोटी साली इधर ही गई है तो उन लोगों ने क्या फोन किए कि बोले जा सोनू का उधर देख जिधर उतरी थी वो पहले तो वो क्या किया पहले डेपो में गई डेपो में जाकर हाँ मेरी छोटी भाई इंकार डोपे मंगी डेपो में से जाके उसने पहला पूछा की ऐसा ऐसा वो कंडक्टर कौन था जो अक्कर हमारी बच्ची उतरी नहीं है तो वो कंडक्टर मिल गया उसको वहां पर तो कंडक्टर ने क्या बोला कि वो एक्चुअली सुबह बैठी थी हमारे साथ में उसके माँ ने बिठाई थी उसको और बोले ठीक है लेकिन पिंपरी में उतरी वो तभी मैंने भी उसको पूछा कि तेरी माँ तो तेरे अक्कलकोट जाने के लिए बोल रही थी तो पिंपरी में क्यों उतरती है तो उसने क्या बोली बोलते कि नहीं मेरे हमारे को रिश्तेदार कोई आ रहा है गाड़ी लेके हम उसमें से जाएंगे ऐसा करके उतर गए उतर गई तो उतर के फिर वो बोले बाद में हम लोग निकल गया उसके बाद में मालूम उसने ऐसा जाए तो उसने क्या फटाफट तो पड़, फिर उसने बताया ऐसा ऐसा वो बोल रहे कंडक्टर के हमारे तो घर वालों ने क्या बोला हमारे भाईचारे बोले जा तलेगा पोस्ट स्टेशन में कम्प्लेट देखो तो तले का पुलिस स्टेशन में कम्प्लेट देने के लिए जब गई तो उन लोगों ने क्या बोले नौ तारीख को बोले ये कम्प्लेट इधर नहीं होती वो जहाँ उतरी पिंपरी तिंच वहां जाके कम्प्लेट दो और उसके माँ और भाई जो भी है उसके माँ बाप को भी लेके जाओ उसके माँ वगैरह सोलापुर में थे तो नौ तारीख को इन लोगों ने कम्प्लेट नहीं ली चलेगा तो फिर वो चली गई वापस अपने इसके पास तो इनको फोन करके बोली तो फिर ये लोग क्या करे मेरे रिश्तेदार जो भी थे मेरे भाईजान वगैरह सब मेरे भाई वगैरह लो ये लोग दस तारीख को इधर आए आके इन लोग क्या करे पहले पिंपरी से छोड़ गए उधर देखने के लिए अक्कलपुर से आए और पिंपरी गए पिंपरी में जाके पुलिस ये दे रहे बोले थे थे, तो बोले नहीं जहाँ पे तुम्हारे वहां जाके कम्प्लेट को तो बोले वहाँ पे कम्प्लेट नहीं ले रहे हमारी उन्होंने तो बोले नहीं लेंगे पहले पुलिस स्टेशन बोले वहाँ पे नहीं लेंगे बोले वहाँ पे नहीं लेंगे बोलने के बाद फिर ठीक है बोले फिर वो लेडीज थी वहाँ पे कोई कॉन्स्टेबल उसने एक पेपर बना के दी बोले अब ये ले जाके दो तो लोग जाकेट लेंगे फिर वो पेपर लाके इनको देने के बाद दस तारीख को इन्होंने लोगों ने कम्प्लेट रजिस्टर किया उनका फोन आया हाँ। दिन आओ हाँ, दस तारीख को दस तारीख को जो ये बनाया था वहाँ से कुछ मेटर इनको आया तलेगा पुलिस स्टेशन को वहाँ से आने के बाद फिर लोग रात में घर पे आए तो रात में इनको एक मैसेज आया तलेगा स्टेशन सुबह आ जाओ तुम लोग पुलिस स्टेशन करके पहले सुबह चले गए पुलिस स्टेशन में तो वो ग्यारह तारीख को इनसे पूछताछ किया सब कुछ किया फिर उन लोग ने रिपोर्ट बनाने का चालू किया सही ऑपरेशन तो ग्यारह तारीख को मैं इन लोग का हो गया इधर तब तक मैं रनिंग में था उसके बाद को मालूम नहीं फ्लाइट में था मेरे को बम्बे में एयरपोर्ट आया तो मेरा मोबाइल भी इधर चलता सही बात है तो फिर मैं क्या गया वहां से टैक्सी हायर करके शाम में इधर आया जैसे ही निकला तो टैक्सी वाले के नंबर से इनको फोन करके बोला कि मैं ऐसे सर पहुंच रहा हूँ जब यहाँ पे पहुंचा सात बजे तो घर भी इतना सारा मर्जी सब रिश्तेदार वगैरह सब बैठे और ये जो लोग थे ये भी थे हाँ जो जिसने काम किया वो भी था उसका बड़ा भाई भी था उसकी सब उस भी करते हाँ जैसे मैं आया तो आने के बाद बैठा तो ऐसे रिश्ते तो बोले ठीक है बोले आज न कल बच्ची मिलेंगी आप कैसा उनके साथ में दो ढाई साल से रहते और उसके पहले भी मैं जब आता था तो इनका व्यवहार अपने साथ एक भाई के जैसा एकदम भाई के साथ जैसे आगे गले मिलेंगे करेंगे हाँ मैं आए तो बहुत खुश खाना वगैरह बना के हम लोग इधर ही खाने के पार्किंग में पूरी फैमिली में बैठते हाँ की कोई गुंजाइश नहीं और जो ये गजंदा है ना वो ना तो उसको दे देते ये पूरा शादी व्यवहार करने का हाँ शादी शुद्ध दो बच्चे भी है उसको गजन और पूरा व्यवहार वो संभालने का और यहाँ के कोई एक बड़े कार्यकर्ता उनके पास और ड्राइवर का काम करने का अच्छा हाँ तो बोला यार अच्छी बात है वाला आदमी अच्छा है इसमें फैमिली भी अच्छी दिखती थी, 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 थी एकदम और ज्यादा ये नहीं है और दो तीन साल पहले जब मैं आया था उसके पहले तो लास्ट टाइम करने से पहले उसके पहले आया था तो मेरे सामने एक ग्रिल वगैरह मार रहे थे बोला क्यों मार रहे बोले नहीं बोले भाभी और बच्चा अकेला रहता है इधर चोरिया बिरियाँ बहुत होती है मेरी सेफ्टी के लिए हम लोग ग्री वगैरह बना रहे तो मैं बोला अच्छा लगा इतना अवल थे और उनकी माँ भी जब गाँव से आने की नजर से वगैरह तो आते समय कुछ सब्जी वगैरह ये भी लाने की खास हमारे लिए अलग से और जब भी से मेरे को फोन लगाने को की मैंने उसके असर का हाथ रखे हमारे वाले को बोले कि ये मेरे तीन बेटों में चौथी बेटी है दादा तो मैंने खारजी करो नाई करो नो तो सक और इन लोग से भी मेरे हमेशा फोन पे बात होती थी इसके इसके बारे बारे तो ऐसे गया गया। करते फिर मैं बारह तारीख को पुलिस स्टेशन चला गया ग्यारह तारीख को पहुंचा बारह तारीख को फिर मैं जाके बोला मैं बाप सब फिर मेरा स्टेटमेंट वगैरह लेने के तो वो ढूंढते ढूंढते जो एक आरियो ऑफिसर था तो दो तीन दिन हम लोग ऐसे ही चला तो फिर मैं बोला फिर उसके कॉल रिकॉर्ड निकाले कॉल रिकॉर्ड निकाले कॉल रिकॉर्ड समरीन के अच्छा उसका एक दो तारखे पास एक दो तारीख में काटने के बाद उसको जरा फैमिली वाले के भी नंबर मिले और इसका नंबर कंटिन्यू मिला गजेन्द्र अच्छा तो वो इसको बुलाया वो अपना जो ऑफिस इंक्वायरी के लिए बुलाया तो, तो, तो मैंने बोला उसको बुलायाकि उसको बुलाया बोले ये आपने सही बोले उसने कॉल रिक्ड दिखने हम सब सबको पूछना पड़ता तुम्हारे घर वालों को तो भी पूछना पड़ेगा ठीक है तो उसने बोला कि नहीं नहीं नॉर्मली कॉल करता था मैं भी इंस्टोग्रामदर बोला नॉर्मली कॉल होगा एकदम सलाह है ठीक है नहीं इसका कंटिन्यू इतने कॉल क्यों हो गया इससे पहले भी उसने उनतीस तारीख को कॉल है अट्ठाईस को कॉल है ये कॉल है मेरे को भी थोड़ा ये लगा तो उसने क्या बोला उसको पूछा अच्छे से तो बोला नहीं माजा का संबंध नहीं है ये फिर नॉर्मली थे मुलगा जो क्योंकि स्कूल की बस चला रहा था इंद्रायण स्कूल की और वो इंद्रायण स्कूल एक जूनियर खुला है बच्चों के लिए तो उसके पहचान चांस हम लोग नवासे को दस स्कूल मिला तो कुछ किताब किताब शूज का वगैरह मसला था तो उसके लिए कॉल कर रहा था तो ठीक है बोल उसने के उसने क्या हवादारने बोला एक काम कर तू तो स्टेटमेंट लिख के तेरा कुछ भी संबंध नहीं करता तो उसने लिख के दिया मैं नॉर्मली बात करता था मेरा कुछ सम्बन्ध नहीं करके लिख के साइन बिन करके दिया वो पेपर अभी पुलिस वाले के पास है फिर वो चलते चलते गया फिर मैं तेरह तारीख को यही इसे फिर मैं इसको बोलने लगा दादा चला कुछ चला था तो मेरे को ऐसे टाला टाल करने लगे बोले आज जाएंगे कल जाएंगे आमदार के पास जाएंगे ये जाएंगे और नॉर्मली बात करते थे उनका भाई भी फिर सबको बोलने लगा कि काय की काम इतने लोगों को गांव वालों को बुला रहे लड़की की इज्जत जाएंगी तुम्हारी इज्जत जाएंगी हाँ उसको मालूम था इसका मुझे बता दिया था मालूम नहीं अब उनको मालूम था कि नहीं उनके घर वाले जैसे पुलिस स्टेशन से आने का ना उसके पूरे औरतें वगैरह आके बैठने की जाले का नहीं और औरतों को पूछते क्या हुआ क्या नहीं और वो उसका बड़ा भाई है तो छोटा भाई तो ट्रेनिंग के लिए गया था, एस टी के तो बड़ा भाई इधर रहने का तो बड़ा भाई मेरे बागे बोलेगा चला दादा तुम्हें इकड़े पुलिस कलपड़ता अम्या भरपूर केस आज जता पर तीन चार महीन पर भरपूर केस होता कि आज नहीं उतर तुम्हें नका पोलिस स्टेशन जाऊ नका गली संगड़े संग बेटेन गावातल्या लोकांना वगैरे सांगता तुमचीच बदनामी होईल तुमच्या नावाची बदनामी होईल बस आमच्याकडे राहताना आमची पण बदनामी होईल तुम्ही जास्त कोणाला सांगू नका तर मी म्हटलं का ठीक आहे बा दादा एक काम करून आपण जाऊया आहे आमदाराकडे वगैरे हा जावे को करून घुमा देते उसमे क्या तेरा तारीख तो सुबे आपला आदमी शार्प आहे तेरा तारीख तो सुबे मेल साडे नऊ बजे गजेंद्र मेरे पास आहे ठीक है आके मेरे को बोला दादा थोड़ा बोला थे तुम्हारा मेरे को दादा बोलता दादा बड़ा भाई मानते थे हालांकि लोग सब भाई मेरे को दादा से बात नहीं करते थे तो दादा तुम्हारा बोला क्या बोला था याद दादा दोनों उधर पीछे गया एक सोसाइटी है आज पार के उधर तो, गए मेरे को बोला समरीन का कुछ मेडिकल इशू था क्या बोला नहीं समरीन का कुछ मेडिकल इशू नहीं था बोला क्या बात है नहीं बोले हमारे एक दोस्त है रविकांत गायकवाड़ करके उसको समरीन कंटिन्यू कॉल करेगी छः सात तारीख को छह सात आठ तारीख को mm. तो क्या mm. प्रॉब्लम था मतलब नहीं बोले ऐसा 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 कुछ मेडिकल इशू था तो एक काम करो तो तुम तो डॉक्टर से बात करो अगर वो डॉक्टर है बोलते इनका दोस्त रविकांत गायकवाड़ गायक उसने बोला वो डॉक्टर है हमारा फैमिली डॉक्टर है बहुत सालों से हमारे बच्चों का इलाज वगैरह करता है ऐसा बोला बोला ठीक है बात करता हूँ उसको बात किया मोड़ा बोल रहे बेटा है तुला आज आम्ही हा उद्या नाहीये तू काहीतरी शिकून घे तू शिकलीस तर पुढे तुझ्या मुलांचं होल काहीतरी म्हणून तिला थोडे कोर्स करायला लावलं म्हणली ठीक आहे पप्पा मी कोर्स करते मला बारावी आहे ठीक आहे म्हटलं मग ते शनिवारी सहा तारखेला शुक्रवारी पाच तारखेला ऍक्च्युअली तिने मला तिच्या आईला सांगितलं मग तिच्या आईने मला फोन केला असं जर समजेट म्हटलं गावाकडे जायचं आणि सोमवारी शेवटचा दिवस आहे फॉर्म भरायचा म्हटलं ठीक आहे मी तू जाऊ नये मग याच्या आईने काय मी आईला म्हटलं ठीक आहे ते पाठवून चाय नाही ऐक गेलं गे की सकाळी मग शनिवारी सहा वाजता आपली एस टी जाते बरं तळगाव स्टेशन ते तिने पहाटे बसवलं त्या सहा वाजता तिला बसवलं आणि तिने काय मग दुसरा एक मुलगा होता में बस बसमध्ये हो बसला मध्ये बसवलंय तिला आणि कंडक्टरला बसायचं का अटक जरा लक्ष दे मला कंडक्टर म्हणून ठीक आहे लक्ष देतो म्हणून आणि मग बसमध्ये बसवलं आणि परत आली आणि ती घरी आली आणि हे गेली मग मी तिथे कतारला होतो आणि कधी पण हे लोक गावी जात असतील ना तिथे चार वाजले किती साडेसहा वाजता अडीच तास जाईल आम्ही नमाजला उठलो होतो नमाज पडल्यानंतर मी परत मुलीला फोन लावला तर मुलगी म्हटली आपण मी गाडी आहे आणि म्हटलं मुलं कुठे म्हटले आपण दोन बच्चे सोय म्हटलं ठीक आहे बेटा तू बी आराम पोहोचण्या बाद मी कॉल कर ठीक आहे म्हटली ती पण बसली मग मी पण घरी येऊन थोडा नमाज पडल्यानंतर एक दोन हो तास आराम करतो तिथे आराम केलं सगळं केलं मी बसलो तर व्यवस्थित पोचली असेल मुलगी मग फोन लावल्यानंतर फोनला उचलली म्हणली कुठे म्हटलं नाही अभि अब्बा पोहोचली नाही मी थोडा बारीश बिरीश बोलतो राहून पोहोचण्याबाद तुम्हाला कॉल करते मग ठीक आहे बेटा बारिश बोलतो रे ठीक आहे आणि पासत आवाज पण आहे पण ऍक्च्युअली झालं काय ती मुलगी पिंपरीला होत ना जब हम सीएम साहब को मिले उसके बाद दूसरे दिन हमको कमिश्नर इधर आके मिला तो पूरे कॉलोनी के लोग आए थे बेचारे सब आए तो सीएम साहब ने भी हमको थोड़ा टाइम दिया तो इन लोगों ने भी कुछ सवाल पूछे उनको कमिश्नर को भी उन्होंने बताया नहीं हमारा तपास चालू है हमारा फास्टैग पे उसको ज्यादा ज्यादा शिक्षा की हम लोग पूरी कोशिश करेंगे पुलिस इतना बोले हम भी वही समझे पुलिस का तपास चालू है तो अभी जो नए डीसीपी सी पी आए तो हम उनके मिलने गए तो उन्होंने क्या बोला एज पर माई एक्सपीरियंस मैं भी रत्नागिरी में रायगढ़ विगड़ में काम कर चुका हूँ

कि आपने कंप्लेंट की है और इन्वेस्टिगेशन जो है वो टाउन लोकेशन के हिसाब से जा रही है तो एक पैरल थियोरी क्रिएट करना शुरू कर दिया हमको भी बहुत लेने की कोशिश अब इन्होंने भी मुझे यहाँ पे एक सौ एक टका ये एक तो मिलनी चाहिए हम लोग आज तक हमको बारिश था लेकिन उतना पानी नहीं था हल्का पानी बह रहा था खोड़ा था पानी ऊपर से के लिए पानी इतनी तो अगर उसके बाद भी तीन चार दिन के बाद बॉडी ऊपर आती है उगने के बाद तो बड़े के छोटे छोटे बच्चों की बाड़ी हम मान सकते हैं बड़ी तो बॉडी में दिखना चाहिए कहीं ना कहीं हाँ तो कहीं ना साइड में और बहुत सारे लोगों ने ये बताया जो ऐसे होते भी हैं जिनको मालूम है नॉलेज है इसमें वो बोलते कितना भी होने दो कुछ भी होने दो

फाइन वेरी गुड अभी आप लोगों की की इन्वेस्टिगेशन जरूरत है टू लेकिन इसमें क्या हो गया बहुत सारे लोगों को हमने पूछा जो आए विजिट के थे या फिर लोकल लोग भी है इन लोग भी मान रहे बोलते बॉडी अगर उसने नौ तारीख में भेजा थोड़ा पानी है मानते हैं उस टाइम पे पानी भी नहीं थे था बारिश आज नहीं शुरू हो गया इक्कीस तारीख से बीस इक्कीस से बारिश शुरू हो गया उसके पहले बारिश में था तो कहीं ना कहीं बॉडी अगर पानी में फेंकने तीन तीन दिन के बाद ऊपर आती है आने के कहीं ना कहीं किनारे पे और एक नहीं तीन बॉडी है एक तो मिलनी एक तो मिलनी चाहिए हम लोग आज तक उनको बारिश था लेकिन उतना पानी नहीं था हल्का पानी बह रहा था लोगों लोग ने था पानी ऊपर से जो बारी के लिए अगर उसके बाद भी तीन चार दिन के बाद बॉडी ऊपर आती है उगने के बाद तो बड़े के चलो छोटे बच्चों की, की बाड़ी हम मान सकते हैं बड़ी तो बॉडी दिखना चाहिए कहीं ना कहीं कहीं ना साइड में तो और बहुत सारे लोगों ने ये बताया जो ऐसे होते भी हैं जिनको मालूम आता है नॉलेज है है इसमें कुछ भी होने दो बाड़ियाँ आज न कल बाहर निकलती है निकलती जी निकलती है फिर उसके बाद ये लोगों ने तपास चालू हो तो हमको बताने लगे पार हम इंदू क्या गए पूरा चिंछ तक गए अपना क्या बोले इसको उजनी तक गए बोले अट्ठावन गाँव तक हम तपास चालू है हमारा लेकिन बॉडी मिल रही नहीं कुछ नहीं ऐसा क्या सब लोग ये मानते ऐसे सर में बैग भी नहीं आते समय साथ उसके, साथ उसके कपड़े भी कहीं उन लोग ने रास्ते में फेंके हुए थे बैग अच्छा। उसका मोबाइल भी तोड़ के पकड़ होते ना उसके कपड़े मिले ना उसका मोबाइल मिला अभी तक कपड़े फेंक ले तो उधर गए थे हाँ उसको लेके गए बोलते लेकिन मिला नहीं बोलते कुछ एक समस्या की खड़ो खरासा